कुछ तो लोग कहेंगे। लोगों का काम है कहना। हमेशा लोगों की सोच कर के जीवन को नहीं जीना चाहिए, अगर आप गलत नहीं हो तो। हाँ, लोगों की एडवाइस आपके जीवन में एक हद तक होनी चाहिए, उसके बाद फिर लोग क्या सोचेंगे क्या नहीं करेंगे, क्योंकि लोग आपके दुख में आपका साथ नहीं देने वाले, लोग आपकी खुशी में आपका साथ देने नहीं वाले। आप अकेले ही हो जो अपना साथ खुद दे सकते हो। आप अच्छा नहीं भी करोगे तो भी कहेंगे, आप अच्छा करोगे तो भी कहेंगे, तो उस चीज़ को छोड़ दीजिए।